कहाँ दिक्कत है? ये पूरा हिस्सा, ये एक साइड का दर्द है, ये एक साइड को ज्यादा चाहिए। ये इसको उठाने में भी दिक्कत है। ऊपर उठाओ, ऊंचो को ऊंचो। कितना हो रहा है? इसको पूरा उठाओ, पूरा उठाओ। ये पूरा नहीं उठेगा। हाँ, ये पूरा बंद। अच्छा ठीक है, अभी उठेगा ये। चलो ऐसे पीठ मेरी तरफ पीठ करके बैठ जाओ। इस तरफ बैठ जाओ, आराम से बैठ जाओ, आराम से बैठ जाओ। हाँ बस थोड़ी सी पीछे और हो जाओ। इधर भी कहीं दर्द है क्या? हाँ, ये दर्द। दर्द है, ये भी दर्द है, ये भी दर्द है, ये भी दर्द है, ये पूरा दर्द है। हाँ, इधर ये साइड में इधर कम है। ये कमर की हड्डी को सीधी रखो। एक बार नीचे देखो, एक बार इधर देखो, पूरी घुमाओ। कहाँ दर्द है? इस कंधे को नहीं घुमाना, गर्दन घुमाओ। कहाँ दर्द है? कहीं दर्द है? इधर ही है। चलो इस तरफ भी घुमाओ। कहीं दर्द है? इधर ही है। चलो एक लंबी सांस लो, कंधे ढीले रखो, कंधे ढीले रखो, लंबी सांस लो। बस लंबी सांस लो, लंबी सांस लो। बस वो इसको ढीली छोड़ो, आप ढीली छोड़ो, कंधे ढीले छोड़ो। हाँ बस ढीली छोड़ो, ढीली छोड़ो, आप कंधे ढीले छोड़ो। चलो उल्टे लेट जाओ। ऐसे कैसे सीधे लेटो? नहीं ऐसे लेटो, ऐसे सीधे। अच्छा, पीठ के बल लेट दो। इधर कहीं दर्द है? एक बार गर्दन को ढीली छोड़ो, एकदम ढीली छोड़ो, ढीली छोड़ो, मेरे हाथ पे छोड़ दो, एकदम ढीली छोड़ दो। बस हो गया।